तोता किसान को पिज्जा देता है। किसान पिज्जा खाकर बहुत खुश हो जाता है। फिर किसान मुर्गी के पास जाता है और मुर्गी का चिकन बनाकर खा लेता है। इसके बाद किसान फिर से तोते के पास आता है और उससे और पिज्जा मांगता है। डर के मारे तोता एक पूरा ट्रक भरकर पिज्जा ले आता है। किसान बहुत सारा पिज्जा खा लेता है, लेकिन फिर भी उसका पेट नहीं भरता। आखिर में तोता एक आम के पेड़ से आम तोड़कर किसान के पास लाता है। किसान आम खा लेता है और बिल्कुल ठीक हो जाता है। ये देखकर तोता रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।